जानवरों की पहचान करेंगे आपको। जानवरों को मैं चित्र बताऊंगी, आप लिखेंगे, नाम बता दोगे? ये किसका पुत्र है? गाय हमारी किस काम आती है? दूध देती है। अच्छा, ये क्या है? भेड़ क्या काम आती है? दूध देता है। और क्या देती है? ऊन देती है। ऊन देती है। अच्छा, ये क्या है? कैमल क्या काम आता है? सवारी के लिए। गधा किस काम आता है? अच्छा, ये बंदर किस काम आता है? बंदर कहाँ रहता है? ये क्या है? बाघ कहाँ रहता है? ये क्या है? ऑक्स से नहीं? बैल क्या काम आता है? दूध देती है। बैल को दूध देता है। बैल खेत जोतने के लिए काम आता है, किसान के लिए। ये पालतू जानवर है। ये कहाँ रहता है? घर में। आप सब देखो है। अच्छा, ये क्या है? कहाँ रहती है? अच्छा, ये हाथी कहाँ रहता है? अच्छा, ये चूहा कहाँ रहता है? ये क्या है? भैंस क्या काम आती है? दूध देती है। ये घोड़ा क्या काम आता है? सवारी करना। अच्छा, कितना रहता है? ये क्या कमाती है? ये कहाँ पर रहती है? ये पालतू जानवर है? अच्छा, मैं पूछ लूँ, ये शेर कहाँ रहता है? अच्छा, चूहा कहाँ रहता है? अच्छा, ये क्या है? आप शब्द देखो भाई। अच्छा, ये कहाँ रहती है? अच्छा, ये कहाँ रहता है? अच्छा, खरगोश कहाँ रहता है? अच्छा, ये जिराफ। ये कहाँ रहती है? अच्छा, ये भैंस कहाँ पाली जाती है? पाली कहाँ जाती है? घरों में या पालतू जानवर है? अच्छा, ये इसका नाम क्या है? कंगारू। अच्छा, ये बंदर किस किस ने देखा हुआ है? सबने देखा। इसने भी नहीं देखा। देखो